दोस्तों, जय बटुकनाथ, जय श्री राम, जय श्री राम। बटुक भैरव जी मंदिर का रईस। दोस्तों, आज मैं आ गया यहाँ मुझे कहूँ हमारे टीम में शामिल ये प्रदीप दीक्षित जी और हम लोग यहाँ अक्सर आते रहते हैं। यहाँ निर्माण कार्य भी चालू है, जो भक्त डोनेशन देते हैं तो उन लोगों के द्वारा यहाँ निर्माण कार्य होता रहता है। यहाँ अभी ये स्टील ग्रिल आपको दिख रही होगी, ये लगी हुई है। ये हमारे कबीरदास जी महाराज का मंदिर है, समाधि, जो उन्होंने कई वर्ष यहाँ रहकर तपस्या की। और अब हम आपको ले चलते हैं ऊपर बटुक भैरव जी महाराज के मंदिर पर। और जंगल है बटुक भैरव जी महाराज के मंदिर पर। और दोस्तों, हम आपको बताते हैं कि यहाँ बहुत चमत्कार हुई। और दोस्तों, यहाँ डोनेशन जो भक्त देते हैं उनके कारण यहाँ कामकाज भी अच्छा होता है। हमारे कैबिनेट मंत्री स्वतंत्र देव सिंह जी द्वारा ये टीम लगी हुई है, पूरा निर्माण कार्य चलता है। और दोस्तों, हम आपको आगे भी ले चलते हैं, हमारे साथ बने रहिए। जय हिंद दोस्तों, अब हम आ गए हैं भैरव जी बटुक भैरव जी मंदिर के ऊपर। तो ये यहाँ डोनेशन स्टोन यानी कि दानदाताओं के पत्थर लगे हैं। ये हमारी टीम के मेंबर प्रदीप दीक्षित जी बताएंगे इसके बारे में। यह बाबा बटुक भैरव जी हमारे जितने भी भाई हैं, सभी लोग हैं, जितना भी दान देते हैं उनका ये सब दान पात्र लगा हुआ है। और श्री हमारे बटुकनाथ भैरव जी का जो आपको आगे चल के दिखाने वाले हैं, तो आइए और देखिए। यानी कि हमारे टीम मेंबर प्रदीप दीक्षित जी का कहना है कि यहाँ के डोनेशन जो दानदाता देते हैं उनके कारण ही ये यहाँ निर्माण कार्य चलता रहता है। तो अब हम आपको ले चलते हैं, हमारे साथ बने रहिए। तो अब हम आ गए हैं बटुक भैरव जी मंदिर के ऊपर। हर रविवार ये हमारे टीम के मेंबर अन्नू पांडे भी हैं, जो भगवान जी के पैर स्पर्श कर रहे हैं, अंदर चले गए हैं। हमारे टीम मेंबर जो प्रदीप दीक्षित हैं वो हमारे साथ हैं, ये बताएंगे कुछ। ये अपना पाहू नदी है, यहाँ से निकलती है जम्मल होके सीधा। और इधर बहुत अच्छा लगता है शाम के टाइम, बहुत सुंदर और अति सुंदर लगता है। अगर इधर कोई रात में रुकता है तो आलीशान मस्त जगह की जानकारी देते रहेंगे। अब हम आपको लेकर चलते हैं भंडारी की ओर, जहाँ मन प्रफुल्लित हो जाता है। ये सामने गणेश जी का मंदिर है, यहाँ एक महाराज बाबा रहते हैं। तो वही कहा गया है कि भावना में भावना हो, भावना बेकार है तो भावना में भाव हो, भाव से भिड़ा पार है। जय बाबा बटुक भैरव जी। ये देखिए, हमारे बटुक भैरव जी मंदिर पर हमेशा भंडारा चलता है। हजारों भक्तों का, हजारों भक्त कम से कम यहाँ भोजन ग्रहण करते हैं। हमारे पुजारी जी महाराज भोजन ग्रहण कर रहे हैं, इनका अब टाइम हो गया है भोजन करने का। ये देखिए, आज भंडारे में दाल रोटी चावल, जो हमारे गाइस देख रहे हों वो भी खा लेंगे। ये हमारे चिरवारिया महाराज हैं, जो भंडारे के व्यवस्थापक हैं। और इतना अच्छा भंडारा चलता है यहाँ हर रविवार को। हजारों भक्त श्रद्धालु यहाँ भोजन ग्रहण करते हैं। ये हमारे भंडारे के कार्यकर्ता श्री संजू ठाकुर जी हैं, ये देख नहीं रहे हैं, शर्मा रहे हैं। ये देखिए, मार साहब भी बैठे हुए हैं। और ये हमारे ललावारी भी देखिए, भंडारे के व्यवस्थापक हैं। सब लोग यहाँ कितने अच्छे से कार्यकर्ता कितने अच्छे से कार्य कर रहे हैं। हमारे पाठक महाराज बटुक भैरव जी मंदिर रामपुरा, यहाँ हमेशा भंडारा चलता है। भक्त बड़ी श्रद्धा से यहाँ आते हैं और भंडारा ग्रहण करते हैं। यहाँ बटुक भैरव जी महाराज पर हमेशा रविवार को भंडारा होता है। आज मौसम की वजह से बहुत कम भीड़ है। बटुक आपका
कार्तिक पंडित रहस्यमय दुनिया। जय हिंद, जय भारत, जय भटकनाथ। ये हमारी यज्ञशाला है नागा महाराज जी की, और हम आपको दिखाते हैं जहां हमारे नागा महाराज जी रहते थे। और हमारे यहाँ नागा महाराज के शिष्य भी हैं, और जो प्राचीन पुजारी हैं वंशजों से ये पूजा कर रहे हैं हमारे पुजारी जी महाराज। इनसे हम जानकारी करते हैं यहाँ का रहस्य और यहाँ के चमत्कार। महाराज जी, ये हमारे शिव कुमार महाराज जी हैं जो प्राचीन पुजारी जी हैं, इनसे हम बात करते हैं। तो महाराज जी बताइए यहाँ के बारे में कुछ। हमको प्राचीन कम से कम 30 वर्ष हो गए हमारे पिताजी को मरने में जी। 30 साल से बराबर पूजा करता हूँ, बड़ी लगन से इससे करता हूँ जी। इसके बाद ये मंदिर का निर्माण को करीब 442 वर्ष हो चुके हैं जी। और मैं बड़े नियम के पूरा कर रहा हूँ पूर्वजों से। और ये राजा साहब का स्थान बड़ा प्राचीन, बड़े बड़े संत महात्मा यहाँ तपस्या करके दिन हो गए। 2 संत तो यहाँ जीवित समाधि प्राप्त की करके अपने भजन करते हुए हो चुकी है समाधि के लिए यहाँ पर। रामपुरा से लगा हुआ कस्बा, उसी के प्राचीन पुरखों से जब से ये मंदिर का निर्माण हुआ पुजारी कस्बा का ही रहा है। संसद परीक्षण में हमारे पूर्वजों का भी चिन्ह है। बूढ़े पंडा जी, रमन सिंह मुखिया जी, रामेश्वर बिहारी जी, खुब्बे जी, कल्ले जी, इसके बाद रामेश्वर जी, रामेश्वर तो महाराज ये बताइए, आपके मतलब आपकी पीढ़ी कितनी भी मतलब पीढ़ी है आप यहाँ पूजा करते करते? 16वीं पीढ़ी में और राजा साहब की 4थी पीढ़ी चल रही है जी। पहले मान सिंह का राज था, इसके बाद राम सिंह आए, राम सिंह के बाद तो पुजारी जी से हम पूछते हैं, तो यहाँ महाराज पहले डकैतों का सुनते हैं घर भी रहा है? हाँ, डकैतों का ऐसा कोई नहीं है, यहाँ का घनघोर जंगल है जी। जितने 10 बड़े बड़े डकैत हुए हैं, मल खान जी, मान सिंह जी, इतने प्राचीन डकैत ये नामकर्मी ऐसे नहीं लफाड़े डकैत नहीं, नामकर्मी डकैत जो हाथ में अस्त कमल लेकर के और ग्वालियर दागिन स्टेट में ये हाजिर हुए हैं जी। ये ऐसा कोई यहाँ डकैत नहीं रहा कि यहाँ पर घंटा पूजा अर्चना न की हो और किसी का गलत नहीं किया, किसी का यहाँ दीक्षण नहीं किया, किसी को यहाँ परेशान नहीं किया जी। बड़े साधारण से। तो महाराज जी ये बताइए, ये जहाँ आप बैठे हैं ये सुनते हैं कि नागा महाराज जी यहाँ साधना करते थे? हाँ, हमारे ये गुरुजी है श्री विशंबरानंद सरस्वती जूना अखाड़ा डमरू वाले बाबा के नाम से विख्यात है जी। इनने यहाँ कम से कम 15-16 साल तपस्या की, सिद्ध धूना है। इसके प्राचीन पहले थे खमीरदास महाराज जी, प्राचीन ये जन्म भूमि रामपुरा की थी, खटीक बालक थे और सिद्ध महान पुरुष थे। जब इनकी मृत्यु हुई प्राण गए, मेरे बाबा जी गए प्राण नदी में। मृत्योक्षीयमामृत